तो हाय गाइस, कैसे उम्मीद करता हूँ मज़े में हुए हो और खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है बड़ी ही धमाकेदार, क्योंकि आज की वीडियो में हम ऐसी मतलब सिस्टम के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि हर बंदे की ज़रूरत है। आज हम बात करेंगे कि आपके मोबाइल के स्पीकर में कुछ चला जाए या आपकी मोबाइल पानी में गिर जाए तो उसको आप कैसे घर बैठे एक ऐप के ज़रिए फिक्स कर सकते हैं। आपके स्पीकर पहले जैसे हो जाएगी बिल्कुल। तो वो आप कैसे कर सकते हैं, चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो उससे पहले आपसे गुजारिश है कि यार चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल की घंटी के ऊपर लाजमी क्लिक कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो यहाँ पर सबसे पहले आपने क्या करना है, प्ले स्टोर, जैसे कि हर मोबाइल में होता है, आपने प्ले स्टोर ओपन करना है। जैसे मैं यहाँ आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। जैसे ही आप प्ले स्टोर ओपन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो हो जाएगा। यहाँ पर आपने लिख देना है स्पीकर क्लीनर। जैसे ही आप स्पीकर क्लीनर लिख देंगे यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऐप्स शो हो जाएंगे, जो कि यहाँ आपके सामने बिल्कुल स्पीकर में दिखाई दे रहा है। स्पीकर क्लीनर प्रो लिखा हुआ है यहाँ पे, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपने डाउनलोड कर देना है, जो कि मेरे पास पहले से डाउनलोड है। तो मैं इसे ओपन कर देता हूँ। जैसे ही ओपन करेंगे इस तरह का इंटरफेस आपके सामने हो जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे स्टार्ट का बटन नज़र आएगा। आपने बिल्कुल बिना टाइम वेस्ट किए आपने स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप स्टार्ट के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप इसको बाय भी कर सकते हैं। मेरी मानो तो आप बाय ना करें, अगर आपका मोबाइल ज़्यादा ख़राब है तो आप कर सकते हैं। यहाँ पर करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्ट क्लीनिंग। जैसे ही क्लिक करेंगे ये 1 से लेकर 100 तक जाएगा, क्योंकि फिर आपका मोबाइल जो है ना सेट हो जाएगा। ये 1 मोड हो गया। फिर आप नीचे देखें दूसरे मोड भी है। ये एक कंप्लीट हो जाए तो खुद ब खुद दूसरे पे वो चला जाएगा। तो आपने दूसरे को भी ऐसे ही करना है। जैसे आप इस तरह करेंगे यहाँ पर 100 तक आ जाएगा ना, ये आहिस्ता आहिस्ता इसका आवाज़ ना फुल होता जाएगा। जो भी आपके स्पीकर में कोई कचरा वगैरह जो भी कुछ है वो इजीली आपको ये क्लियर करके दे देगा। तो यहाँ पर आप देखें मैं मोड 2 पे ट्राई करता हूँ। यहाँ पर आप मोड 2 पे भी इंटर करते हैं ना, यहाँ पर भी आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा और ये 1 से लेकर 100 तक जाएगा। इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो जाने आज की वीडियो हमारी यही थी। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा ताकि इस तरह की मज़े की वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।